ये देखो बच्चों, एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। देखो बच्चों, ये एक खुदाई करने वाली मशीन है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में मिट्टी धकेलने वाली मशीन कहते हैं। ये मिट्टी धकेलने वाली मशीन है। ये मिट्टी धकेलकर जमीन को समतल बनाता है। ये देखो बच्चों, फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। देखो बच्चों, ये एक फोर्कलिफ्ट है। ये देखो बच्चों, डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। देखो बच्चों, ये एक डंप ट्रक है। ये देखो बच्चों, जेसीबी। जेसीबी को हिंदी में जेसीबी या बैको लोडर कहते हैं। देखो बच्चों, ये एक बैको लोडर है। ये देखो बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में सड़क दबाने वाली मशीन कहते हैं। देखो बच्चों, ये एक रोड प्रेसिंग मशीन है। ये देखो बच्चों, टनल बोरिंग मशीन। टनल बोरिंग मशीन को हिंदी में सुरंग खोदने की मशीन कहते हैं। ये जमीन के अंदर सुरंग बनाती है। ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ये देखो बच्चों, क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान को ले जाती है। ये देखो बच्चों, वाटर टैंकर। वाटर टैंकर को हिंदी में पानी का टैंकर कहते हैं। ये देखो बच्चों, पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को हिंदी में खंबे गाड़ने वाली मशीन कहते हैं। ये देखो बच्चों, टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये देखो बच्चों, एस्फाल्ट पेवर। एस्फाल्ट पेवर को हिंदी में सड़क पर डामर बिछाने वाली मशीन कहते हैं। ये देखो बच्चों, कंक्रीट पंप ट्रक। कंक्रीट पंप ट्रक को हिंदी में कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं। ये देखो बच्चों, कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में कंक्रीट मिलाने वाली मशीन कहते हैं। ये देखो बच्चों, ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। ये देखो बच्चों, क्रोलर लोडर। क्रोलर लोडर को हिंदी में क्रोलर लोडर कहते हैं। ये देखो बच्चों, क्रोलर क्रेन। क्रोलर क्रेन को हिंदी में क्रोलर क्रेन कहते हैं। ये देखो बच्चों, टेली हैंडलर। टेली हैंडलर को हिंदी में टेली हैंडलर कहते हैं। ये भारी सामान को ऊपर तक पहुंचाता है।